अगर आपके पास Realme Narzo 60 या 60 Pro है तो उसके अंदर आप मैसेज रिंगटोन को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। मैसेज रिंगटोन को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको मैसेज के आइकन पे टैप कर लेना है, मैन आइकन पे टैप कर देना है, मैसेज सेटिंग पे टैप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जनरल पे टैप कर लेना है, ऑप्शन शो होगा नोटिफिकेशन का, इस पर टैप कर लेना है। तो यहाँ पर हमने पहले से ही अपने चैट बबल को रिमूव कर देता। अगर आपको चैट बबल की वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हो, हाउ टू रिमूव चैट बबल। तो हमको यहाँ पर अपने फ़ोन मैसेज के रिंगटोन को चेंज करना है। तो यहाँ पर इनकमिंग मैसेज पे टैप कर लेना है, रिंगटोन पे टैप कर देना है। यहाँ पर अगर आप नन कर दोगे तो आपके मैसेज की रिंगटोन है वो हट जाएगी, वो लगेगी नहीं। अगर आपको डिफ़ॉल्ट में लगानी है तो आप इस तरीके से डिफ़ॉल्ट भी सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी आपको इनमें से कोई और लगानी है तो आप उनको भी लगा के चेंज कर सकते हो। जैसे कोई सी भी लगानी हो ऐसे टैप कर लेना है और बैक करोगे आप देखते हो यहाँ पर उसका नेम शो हो जाएगा। अगर आपने कुछ डाउनलोड कर रखी है, आपने कोई फेवरेट गाना डाउनलोड कर रखा है तो आपको उसको लगाना, तो आपको ऑन दिस डिवाइस पे टैप कर लेना है। जितने भी होंगे सारे के सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे। अगर रिकॉर्डिंग में करना है तो रिकॉर्डिंग में आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से जितने भी आएंगे उस पर शो कर टैप कर लेना और इस तरीके से बैक कर देना है। तो आपकी वो भी है मैसेज रिंगटोन में चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर मैसेज रिंगटोन को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।